गाइस, मैं हूं राणा प्रिंस और मेरे साथ आप देख रहे हैं पाक सीओसी लवर। आज मैं आपके साथ TH14 की एक स्ट्रैटेजी शेयर करूंगा जिसमें हमने इस्तेमाल किए हैं ब्लिज़ार्ड और इसके साथ क्लोन स्पेल है और इसके साथ हमने इस्तेमाल किए हैं ड्रैगन और ड्रैगन राइडर हमने इस्तेमाल किए। ये आज की पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी मैं आपके साथ गाइड करूंगा कि आपने कैसे इसको इस्तेमाल करना है, कैसे आप किसी भी TH14 को इस टैग स्ट्रैटेजी से 3 स्टार कर सकते हो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से और जो पहले से मेरे साथ हैं उनसे डीपली रिक्वेस्ट है कि यार अगर उन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली यार चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिएगा। इससे हम जो भी न्यू अपडेट लगाएंगे वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो यार वीडियो आज हमारी होगी बहुत ज़्यादा फंटेस्टिक, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो काइंडली यार दोस्तों में भी शेयर करना ना भूलिएगा। ठीक है, तो चले हम चलते हैं अपने आज के कंटेंट में, क्योंकि वीडियो आज मैं आपके साथ लंबी नहीं करना चाहता, ना ही मैं आपको बोर करना चाहता हूँ। चले चलते हैं आज के कंटेंट में। तो गाइस, हर बार की तरह इस दफ़ा भी हम सबसे पहले अपना आर्मी कम्बिनेशन देख लेते हैं। हमने इस्तेमाल किया है 1 लावा हंड, उसके साथ हमने इस्तेमाल किए हैं 6 बलून, 2 हमने इस्तेमाल किए हैं रॉकेट बलून, 1 हमने इस्तेमाल किया है जी बेबी ड्रैगन, उसके साथ हमने इस्तेमाल किया है 1 वाल ब्रेकर और 6 हमने इस्तेमाल किए हैं ड्रैगन। ग्रैंड वार्डन हमारा मैक्स आउट है, उसके साथ हमने ट्रूप्स वगैरह जो हैं वो हमने इस्तेमाल किए हैं 3 ड्रैगन राइडर। किंग एंड क्वीन भी हमारी मैक्स आउट है। 3 हमने इस्तेमाल की हैं आर्चर, 2 हमने इस्तेमाल किए हैं मिनियन एंड 1 हमने हमारी जो रॉयल चैम्पियन थी वो भी मैक्स आउट है। उसके साथ 1 हमने इस्तेमाल किया है जी पार्टी विजार्ड। अगर हम स्पेल्स की तरफ बढ़ें तो हमने इस्तेमाल किए हैं 5 इनविजिबिलिटी स्पेल प्लस 1 हमने इस्तेमाल किया है रेज एंड 1 क्लोन इस्तेमाल किया है एंड 1 हमने इस्तेमाल किया है जी फ्री स्पेल। सीसी ट्रूप्स एंड जो है हमारे पास स्पेल्स वो देख लें तो हमने इस्तेमाल किए हैं मेन ट्रूप्स जो हैं हमारे पास वो हैं जी 2 सुपर विजार्ड हमने इस्तेमाल किए हैं, 2 हमने इस्तेमाल किए हैं जी ये वाली आर्चर, ठीक है, सुपर आर्चर जिसे कहते हैं, ठीक है। 1 हमने इस्तेमाल किया है फ्रीज एंड 1 रेज, ठीक है। तो 1 क्लोन हमने इस्तेमाल क्यों किया है, उसके साथ 1 हमने लावा हुंड क्यों इस्तेमाल किया वो मैं आपको पहले बता देता हूँ कि लावा हुंड आपने जो है अपने ब्लिम्प के से पहले छोड़ देना है। मीन ये कि ब्लिम्प के आगे छोड़ना है ताकि जो है आपकी ब्लिम्प डिस्ट्रॉय ना हो। अगर कोई भी ट्रैप्स वगैरह आए तो वो आपके जो है लावा हुंड को डिस्ट्रॉय करे, ना कि आपके ब्लिम्प को। तो इसका ये है कि अगर आपकी ब्लिम्प जो है वो ज़्यादा नहीं होती तो आप डायरेक्टली जो है TH तक पहुंच सकते हो, अपोनेंट के TH को फोड़ सकते हो, ठीक है। उसके साथ रॉयल चैम्पियन का जो है बहुत ज़्यादा बेनिफिट है TH14 पे, TH13 पे। वो इस तरह कि यार ये खुद एक बहुत बड़ा डिफेंडर है, खुद ही जो है बहुत बड़ा अटैकर है, ठीक है। तो मुझे तो यार इसका बहुत पसंद आया, इसकी एबिलिटी बहुत ही यार बम है, ठीक है। उसके बाद 1 क्लोन जो हमने इस्तेमाल किया वो इसलिए किया है कि हमने सीसी ट्रूप्स को जो है वो ज़्यादा बढ़ाना है ताकि जो है अपोनेंट की ज़्यादा बिल्डिंग को वो ले ले, ठीक है। तो अभी हम अपना अटैक स्टार्ट करेंगे तो आप देखिएगा कि यार बहुत ही अच्छी यार अटैक स्ट्रैटेजी है यार, बहुत ही बड़े IQ लेवल की जो है अटैक स्ट्रैटेजी है, ठीक है। तो हमने जो है इस्तेमाल करना है, जब ब्लिज़ार्ड इस्तेमाल करनी है तो सबसे पहले हमारा फोकस होना चाहिए एयर स्वीपर पे। एयर डिफेंसेस जो भी होते हैं, ठीक है, जैसा कि ये हमारे पास है स्कैटर शॉट, ये खुद बहुत बड़ा डिफेंडर है, उसके साथ एयर स्वीपर जो है वो बहुत बड़ा डिफेंडर है, ठीक है। तो एयर स्वीपर का आपने जो है ख्याल रख लेना है, क्योंकि अगर आपका एयर स्वीपर अपोनेंट का आपकी तरफ आ गया तो उसने जो है आपको बहुत ज़्यादा मारना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने छोड़ देने हैं पहले अपने लावा हंड, ठीक है। उसके पीछे आपने छोड़ देनी है ब्लिम्प एंड फनल के लिए आपने इस्तेमाल करने हैं जी ये जो रॉकेट बलून है उनको इस्तेमाल कर लेना है, ठीक है। उसके बाद जो है ये भी एरिया क्लियर हो जाएगा। तो फर्स्ट आपने जो है इनविजिबिलिटी स्पेल डिप्लॉय कर देना है, देन आपने पॉप आउट कर देनी है जी अपनी सीसी, ठीक है। उसके साथ आपने रेज कर देना है, रेज एंड क्लोन आपने इकट्ठा ही कर देना है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यार ये पड़ जाएंगी चीज़ें हमारे पास, ठीक है। तो ये TH को भी ले लेंगे और अपोनेंट की जो भी बेसिस वगैरह जो भी थी उसको भी ले लेंगे। ईगल को भी इन्होंने इजीली ले लेना है आपकी ब्लिज़ार्ड ने और आपकी सुपर आर्चर, जो कि यार बहुत ही अच्छा काम करते हैं। तो जैसा कि आपके सामने कि TH को भी ले लिया इन्होंने। अगर हम बिल्डिंग्स को देख लें कि हमारी ये जो है लावा हंड और जो है हमारी जो है CC ब्लिज़ार्ड जो है उन्होंने कितनी बिल्डिंग्स ले ली हैं, 1 2 3 4 5 6 7
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 एंड 19 बिल्डिंग्स को जो है अब आपकी जो है सीसी एंड लावा हुंड ने ले लिया। ठीक है, तो अगर यार इसको आप अच्छे से फनल कर लेते हो तो आप कोई भी इसके साथ आर्मी ऐड कर सकते हो। लाइक आप जो है इस्तेमाल करना चाहते हो इसके साथ लावा लून, वो भी आप इजीली इसको क्लियर कर लोगे। अगर आप इस्तेमाल करना चाहो ड्रैगन, तो ड्रैगन भी इस्तेमाल कर लोगे। ठीक है यार, ये वो स्ट्रैटेजी है जो कि किसी भी आर्मी के साथ अटैच हो सकती है। ठीक है, उसके बाद आपने छोड़ देना है जी वॉल ब्रेकर, वहाँ से आपका जो है किंग अंदर आएगा और अपोनेंट का किंग भी वहीं पे है, उसको भी उसी किंग ने ले लेना है। ठीक है, तो आपके क्वीन एंड ये जो है किंग वो भी अच्छा फनल कर लेंगे। अगर आपके मैक्स आउट हुए तो ये आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो वॉल ब्रेकर जो है वो वॉल्स को तोड़ने के लिए इस्तेमाल किया गया, ताकि जो है अपोनेंट की जो है अब आपकी जो भी आर्मी है वो जल्दी से अंदर जाए, पल के बाहर ना आ जाए। ठीक है, तो ग्रैंड वार्डन की एबिलिटी आपने उस वक्त पॉप आउट करनी जब आपको लगे कि यार अब जो है इसकी ज़रूरत है। ठीक है, क्योंकि आप उसी वक्त अगर पॉइंट्स बाय पॉइंट आप जाते हो तो यार आपका अटैक कोई भी जो है मेरे हिसाब से वो फेल नहीं होगा। तो यार ये अटैक स्ट्रैटेजी बहुत ही अच्छी अटैक स्ट्रैटेजी है। इसमें जो है मेन काम वो ये है कि आपने फोकस करना है एयर स्वीपर पे जब आप ब्लिज़ार्ड यूज़ कर रहे हो। ठीक है, उसके बाद का जो है पोर्शन आपका एक रॉयल चैम्पियन का लास्ट वाला पोर्शन है। ठीक है, उसने भी जो है डिफेंड अपोनेंट के डिफेंस को तोड़ना है। ठीक है, तो इसकी जो है एबिलिटी बहुत ही ज़्यादा यार अच्छी चीज़ है जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है। जब अभी मैं Tier 12 पे हूँ, तो जब मैं जाऊँगा Tier 13 पे तो यार ये मेरी फेवरेट चीज़ होगी। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो यार पसंद आती है तो काइंडली यार लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी वीडियो आप तक पहुंचती रहे तो काइंडली यार सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिएगा। इससे हम जो भी न्यू अपडेट लगाएंगे वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो यार ये टैक्स स्ट्रैटेजी बहुत बम्ब है। आप इसको जो है लीजेंडरी में भी इस्तेमाल कर सकते हो, क्लैन वार लीग में भी इस्तेमाल कर सकते हो और क्लैन वार में भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप फ्रेंडली वार भी खेलते हो तो उसमें भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो अभी मैं ये गाइड किया आपके साथ, लेकिन तो बाकी टैग्स जो है वो आप साउंड के साथ देखिएगा। मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ, एक नए कंटेंट के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are.